सूटी टर्न उष्णकटिबंधीय महासागरों में पाए जाते हैं। वे अपना अधिकांश जीवन खुले समुद्र में बिताते हैं। अपने घोंसलों से उड़ने के बाद वे कई वर्षों तक जमीन पर नहीं लौटेंगे, शायद ही कभी उतरते हैं। मई और अगस्त के बीच पूरी तरह से परिपक्व होने के बाद प्रजनन करने वाले सूटी अपने जन्म स्थान पर लौट आते हैं। वे केवल घोंसला बनाने के लिए धरती पर आते हैं और एक अंडा देते हैं, कभी कभी निचली झाड़ियों के नीचे। इन पक्षियों को देखने के लिए एंगुइला में सबसे अच्छी जगह उनमें से 1,30,000 से अधिक जोड़े डॉग आइलैंड पर है, जो 205 हेक्टेयर निजी स्वामित्व वाला अपतटीय केय है।